रहती थी मछली रानी पीलू डक के तालाब में। खेलती थी वो दोनों मस्ती के माहौल में। तालाब किनारे रहता था भालू, था वो बड़ा चालू। करता था सबको परेशान, था वो बड़ा शैतान। पूरे दिन वो खाता मछलियां जैसे हो वो फालतू सब्जियां। था वो बहुत बड़ा पेटू, साथ ही था बड़ा फेंकू। डरने लगी थी उससे मछलियां, खाकर फेंक देता था वो पसलियां। मछलियां पहुंची रानी मछली के पास, उनको बताया अपने दिल का एहसास। रानी मछली ने सुनी सबकी परेशानी, भालू को लेकर उनकी चिंता पहचानी। भालू को अब ना छोड़ूंगी, मछलियां खाने की सजा उसे दूंगी। इससे पहले मछलियों का दिमाग लगे हिलने, रानी मछली चल दी पीलू डक से मिलने। पीलू डक को सारी बात बताई, भालू की करतूत कह सुनाई। सुनकर रानी मछली की बातें पीलू डक का सिर लगा चकराने। सीधे पहुंचा वो भालू के पास, लेकर रानी मछली को अपने साथ। सो रहा था भालू दिन दिहाड़े, पड़ा था वो तालाब के किनारे। जोर जोर से लगाई आवाज, उठ जा भालू लाट साहब। जब ना उठा भालू नींद से, पीलू कूदने लगा उसकी पीठ पे। फिर मछली ने डाला उस पर पानी, याद आ गई भालू को नानी। भालू उठ गया नींद से टकाटक, पेट पकड़कर हंसने लगा डक। भालू को आ गया गुस्सा, वो रानी मछली को मारने दौड़ा दिखाकर घूसा। तभी बीच में आ गया पीलू, रानी को हाथ मत लगा दियो भालू। पीलू था बहुत बड़ा जुगाड़ू, इसलिए डरता था उससे भालू। प्यार से बोला वो पीलू को, तुम यहाँ क्यों आए हो? पीलू बोला भालू को, कुछ काम है तुमसे रानी मछली को। बनाकर मुंह भोला सा मछली से भालू बोला, क्या बात है मछली रानी, जो तुम्हें उठानी पड़ी यहाँ आने की परेशानी? इतने में बोल पड़ी रानी मछली, गुस्से में हो रही थी वो लाल पीली। भालू तुम ज्यादा भोले ना बनो, चुपचाप यहाँ से चलते बनो। मछलियों को खाना बंद करो, फल सब्जियों से अपना पेट भरो। सुनकर बात मछली की, भालू बना रहा अनजान। था वो बहुत बड़ा झूठा, झूठ बोलता था सरेआम। क्या बात करती हो मछली रानी, मैं नहीं करता हूँ ऐसी शैतानी। मैं तो फल सब्जियां खाता हूँ, मछलियों को मैं हाथ भी नहीं लगाता हूँ। इतना कहकर भाग गया भालू, क्योंकि वो था बड़ा चालू। अब डक को और ज्यादा गुस्सा आया, क्योंकि भालू ने उन्हें मुंह पर ही बेवकूफ बनाया। तभी पीलू डक ने प्लान बनाया, फिर रानी मछली को कह सुनाया। जल्दी से वो पहुंचा बाजार, लेने भालू को सबक सिखाने का सामान। लिया एक जाल बड़ा सा, साथ में लिए कील और हथौड़ा। फिर चल पड़ा पीलू वहां से, लगाने चला भालू को ठिकाने। मछलियों को दिया सारा सामान, अब होने वाला था घमासान। छुपा कर लगाना तुम जाल, ठोक देना कील हथौड़ा मार। भालू जाल में फंस जाएगा, देखते हैं कैसे अपनी जान बचाएगा। बस एक बात का ध्यान रखना, जाल में तुम खुद ना फंसना। लगाकर जाल पानी में, उस पर खेलना मस्ती में। भालू जैसे ही आएगा, तुमको देख खुद को रोक नहीं पाएगा। फिर आया भालू मछली पकड़ने, देख इतनी सारी मछलियां, उसका दिल लगा मचलने। हुआ ठीक वैसा ही जैसा पीलू ने सोचा था, पर भालू समझ नहीं पाया आखिर क्या लोचा था। फंस गया भालू जाल में, नहीं आई कोई मछली उसके हाथ में। लगाकर जोर भालू चिल्लाया, पर कोई मदद को नहीं आया। ना वो जाल को फाड़ पाया और ना ही अपना पैर निकाल पाया। फिर हो गई रात, हो गया अंधेरा, लगने लगी ठंड और पड़ गया कोहरा। हुई सुबह तो हुआ उजाला, डक रानी संग वहां आया। भालू की अटकी पड़ी थी सांस, देख डक को उसे लगने लगी आस। पीलू भाई कर दो मेरी मदद, मिल गया है मुझे मेरी गलतियों का सबक। बनकर अनजान बोला पीलू, तुम्हें क्या हुआ है प्यारे भालू? रात भर से था भालू परेशान, साथ ही सर्दी ने निकाल रखी थी उसकी जान। मुंह से निकला उसके सच, अब नहीं था और कोई विकल्प। खाने आया था मैं मछली, पर टूट गई है मेरी हड्डी पसली। फिर कभी नहीं मछली मैं खाऊंगा, दूर कहीं भाग जाऊंगा। माफ मुझे कर दो तुम, थोड़ा मछली रानी को भी समझाओ तुम। डक को आ गई दया, वो था दिल का भला। मछली रानी अब भालू को माफ करो, मछलियों से तुम बात करो। मान बात रानी मछली की, खोल दी उन्होंने रस्सियां जाल की। जैसे ही अब जाल खुला, भाग भालू वहां से चला। मांगी फिर से माफी, पकड़ी जा चुकी थी उसकी चालाकी। ना किसी से डरो तुम, ना किसी को तंग करो तुम। बुरे के साथ होता है बुरा, चाहे भला मानो चाहे बुरा।